आपका सबसे बड़ा वेपन क्या है? अब फिजिकल वेपन की बात करें तो लोग पर्सनल वेपन बताते हैं, बट जिसने उस टाइप का कॉम्बैट नहीं देखा, उस टाइप का कॉम्बैट को चुप कराने के लिए ना रॉकेट लॉन्चर जैसा कोई वेपन नहीं है। जब रॉकेट लॉन्चर फायर होता है तो सब ठंड हो जाता है, सब चुप हो जाता है। जब चिटर पिटर इधर उधर पिट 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 चलता रहता है। और रॉकेट लॉन्चर जैसा वेपन ऐसा है कि आप कहीं भी ऐसा नहीं कि मोड़ करके फायर कर दो, उसका बैक ब्लास्ट है, उसका बंचू से अपने बंदे चेप देगा सारा। मैंने दरभंगा फील्ड फायर में 4 राउंड फायर करे, मेरे कानों से वो निकल गया धुआं। जितनी RL1 को दिक्कत नहीं होती उतनी RL2 को दिक्कत होती है सर। बिल्कुल 15 मीटर 45 डिग्री में तो हाथी तक को खत्म कर देगा।